क्या तुमने सोचा कि जब हमें भूख लगती है तो हमारे पेट में ये गुड़ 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 का साउंड क्यों आने लगता है? तो देखो, हमारा पेट और हाथ ऑटोमेटिक मूवमेंट करते रहते हैं। इस मूवमेंट को पेरिस्टाल्सिस कहते हैं, मतलब मसल्स का कांटेक्ट होना। अब ये आवाज हमारे पेट और हाथों के हिलने डुलने से हर टाइम आती है, यहाँ तक कि सोते टाइम भी। तो जब हमारे पेट में खाना होता है तो ये आवाज खाने की वजह से कम आती है और हमें सुनाई नहीं देती। पर जब पेट खाली होता है, हवा और पानी के अलावा पेट में कुछ भी नहीं होता, तो जब पेट और आंतें अपने बचा हुआ माल निकाल रही होती है, तब भी यही हिलने की आवाज आती है। अगर हमारा पेट खाली है तो ये आवाज हमें बहुत जोर से सुनाई देती है, और कभी कभी तो ये आवाज इतनी तेज होती है कि पता ही नहीं चलता आवाज आई तो आई कहाँ से, यहाँ से आई या वहाँ से।